अगर तुमने इस वीडियो को लास्ट तक देख लिया और तुम्हें पता चल गया कि हमें छींक क्यों आती है, तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ तुम भी अपने दिमाग को अपने दिल की गहराइयों से धन्यवाद करोगे। तो पहले तो ये जानो कि हमें छींक क्यों आती है। देखो, होता क्या है कि जब हमारे नाक के अंदर कोई गंदा पार्टिकल जैसे धूल या फिर एलर्जी वाली कोई चीज चल जाती है, तो हमारा दिमाग तुरंत हमारी बॉडी को एक सिग्नल भेजता है कि भाई अभी के अभी ये चीज बाहर निकल जानी चाहिए। लेकिन ये बेशरम तो खुद जाएगा नहीं, इसलिए हमारी बॉडी उस सिग्नल की रिस्पॉन्स में एक जबरदस्त हवा का एक्सप्लोजन करती है, उसे ही छींक कहते हैं। अगर ये पार्टिकल हमारे नाक में ही रह जाए तो ये हमारे नाक में इन्फेक्शन और फिर हमें सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है।